आज अचानक मुझे घर क्यों जाना पड़ा। फुल ब्लॉग देखो तो मजा आने वाला था भाई। सुबह मैं नहा धो के रेडी हो जाता हूँ, आ जाता हूँ रेलवे स्टेशन। वहाँ से लेता हूँ मैं अपनी टिकट, क्योंकि भाई टिकट लेने वाला लगता है पूरा ट्रेन अपने बाप का है। और फिर टिकट लेके मैं जाता हूँ अपने प्लेटफॉर्म पे, जहाँ से मुझे ट्रेन पकड़ना था। लेकिन भाई ट्रेन इतनी आसानी से कहाँ आती है, वेट कराती है। फिर जो है ट्रेन आती है, मैं ट्रेन में बैठ जाता हूँ और मेरी आँखें मुझे गाली देने लगती है, बोलती हैं सो जा यार कितना जगेगा। फिर मैं ट्रेन में बैठे बैठे आया तो मैं मऊ, और मऊ आके आ जाता हूँ फातिमा हॉस्पिटल, क्योंकि वहाँ पे मेरे को दादाजी का डॉक्टर को दिखाना था और मेरे भाई को भी। फिर वहाँ डॉक्टर को दिखा के और पूरा दिन ऐसे निकल जाता है, और शाम के 6 बजे मैं जाता हूँ रेलवे स्टेशन पे, क्योंकि अब हमको घर जाना था। और भाई ट्रेन का वेट करते करते ट्रेन आती है, पैसेंजर ट्रेन, उसमें लोग बैठ के और निकल जाते हैं घर के लिए। बाकी भाई आज बहुत थक गया हूँ, बस आज का ब्लॉग यही खत्म करते हैं। मिलेंगे फिर नए ब्लॉग के साथ, वो भी कल।